तो मेरे टेकवासियों, मेरे अनुसार ये सबसे बेहतरीन मैकेनिकल RGB कीबोर्ड है और इस वीडियो में मैं मेरा 2 मंथ्स का एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ बिकॉज ये मेरा फर्स्ट मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसके पहले मैं Logitech MX कीज यूज़ करता था जो एक लो प्रोफाइल कीबोर्ड है। वीडियो डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइडेड है, आप नीचे दिए गए टाइम स्टैम्प्स पे क्लिक करके कहीं पे भी जंप कर सकते हैं। ये वीडियो का रिव्यू मेरा एक पर्सपेक्टिव होगा जिसमें मैं प्रोडक्टिविटी एंड वीडियो एडिटर के पर्सपेक्टिव से मेरा एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ क्योंकि ये कीबोर्ड मैं गेमिंग के लिए यूज़ नहीं करता। तो चलिए आपका वक्त और ज़ाया ना करते हुए अनबॉक्सिंग के साथ शुरू करते हैं। तो ये कीबोर्ड मैंने Amazon से मंगाया था और इस बॉक्स में ये कीबोर्ड आ गया था। बॉक्स की क्वालिटी तो ठीक ठाक लग रही है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फायरफ्लाई मैकेनिकल ब्लू स्विच गेमिंग कीबोर्ड है क्योंकि मैंने ब्लू स्विच मंगाया था, दूसरे अवेलेबल नहीं थे। ये साइड भी इन लोगों ने सोशल मीडिया हैंडल्स की ब्रांडिंग की गई है और पीछे साइड देखोगे कि तो बहुत इन्फॉर्मेशन मिल जाती है जैसे कि क्या क्या फीचर्स है, टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस, MRP इन्फॉर्मेशन। तो बैक साइड पे आपको सब फीचर्स की लिस्ट भी मिल जाएंगी। तो चलिए अनबॉक्स करके देखते हैं। बॉक्स खोलते ही आपको सामने कीबोर्ड दिख जाता है एंड इसके ऊपर वारंटी कार्ड और मैनुअल लग रहा है। तो ये कीबोर्ड के साथ 1 साल की वारंटी आती है तो ये कार्ड ज़रूर रखिए। पहले ये कीबोर्ड के साथ मैनुअल नहीं आता था, मैंने बहुत कंप्लेंट्स देखी है यूट्यूब वीडियोस पे कि मैनुअल नहीं आता था, बट इस बार इन लोग ने मैनुअल प्रोवाइड किया है। तो चलिए कीबोर्ड निकाल के देखते हैं कैसा बिल्ड है इसका। ये एक प्लास्टिक कवर में आता है एंड एट द फर्स्ट लुक मुझे बिल्ड कुछ ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है। एक थोड़ा मैट फिनिश है सब कीज़ और ओवरऑल कीबोर्ड पे एंड बहुत हैवी भी है कीबोर्ड। पीछे के साइड आपको ये 2 स्टैंड मिल जाते हैं तो थोड़ा रेज हो जाएगा आपका कीबोर्ड। एंड बेस्ट पार्ट है कि जो ये केबल इन लोग ने दी है बहुत अच्छी क्वालिटी की है, ब्रेडेड केबल है। फोकस में लाके आपको दिखाता हूँ कि कितनी अच्छी क्वालिटी की केबल है और ये एंगल से आप देख सकते हैं कि कितने ऊपर कीज़ हैं और जो पूरे कीबोर्ड को भी थोड़ा एक इंक्लिनेशन इन लोग ने दिया हुआ है। सो टाइपिंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा हो जाता है। तो ये कीबोर्ड पर की लाइटिंग के साथ आता है जहाँ पे हर कीज में LEDs होते हैं। आप फंक्शन प्लस लेफ्ट और राइट एरो से आप कोई भी एनिमेशन फास्ट या स्पीड कर सकते हैं। फंक्शन प्लस इंसर्ट क्लिक करने से आप मोड्स एंड कलर्स चेंज कर सकते हैं एंड फंक्शन प्लस डाउन एंड अप एरो से आप ब्राइटनेस ऊपर नीचे कर सकते हैं। आप सॉफ्टवेयर की मदद से भी इसके कलर चेंज कर सकते हैं। तो 2 महीने ये कीबोर्ड यूज़ करने के बाद मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा है क्योंकि ये मेरा फर्स्ट मैकेनिकल कीबोर्ड है। मैं उतना कंपेयर नहीं कर पाया बट जो टैक्टाइल से लेके जो बिल्ड क्वालिटी है ये कीबोर्ड की बहुत ही अच्छी है और जो RGB लाइट्स इन लोग ने यूज़ की है वो बहुत ही ब्राइट और वाइब्रेंट भी है। जब मैं फिर से MX कीज़ यूज़ करने की कोशिश कर रहा था, लिटरली मैं कोशिश बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे वो यूज़ करने इतना जम नहीं रहा था क्योंकि वो लो प्रोफाइल कीबोर्ड है। तो यहाँ पे मुझे आदत हो गई थी ज़्यादा ट्रैवल कीज़ की, वहाँ पे ज़्यादा मल्टीपल क्लिक्स हो जा रहे थे मेरे। तो मैं बोलूँगा एक बार मैकेनिकल कीबोर्ड की आदत लग गई तो आप स्विच करना भी आपको मुश्किल हो जाता है। तो आप अगर 2000 के रेंज में कोई मैकेनिकल कीबोर्ड देख रहे हो जिसमें पर की RGB लाइट है तो ये सबसे बेस्ट रहेगा। थैंक यू ये वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। टिल दैट टाइम साइनिंग ऑफ, योर टेकवासी।